बिजली के तार पर बैठे इन पक्षियों को क्यों नहीं लगता है करंट? फैक्ट नंबर 1, सवाल खड़ा होता है कि क्या पक्षियों को बिजली का करंट नहीं लगता है, और अगर नहीं तो इसके पीछे क्या वजह है। दरअसल बिजली सप्लाई के लिए मुख्य रूप से 2 तार जिम्मेदार होती हैं, जिन्हें माइनस और प्लस के रूप में जाना जाता है। अगर ये दोनों तारे एक साथ हैं तो बिजली की सप्लाई होगी और उसे छूने वाले व्यक्ति को करंट भी लगेगा। जब कोई पक्षी बिजली की तार पर बैठता है तो उसके दोनों पैर एक ही तार पर टिके होते हैं, जिसकी वजह से उसके शरीर तक बिजली की सप्लाई नहीं पहुंच पाती है और उसे करंट नहीं लगता है। अगर पक्षी 2 अलग अलग तारों पर पैर रखकर बैठेगा या फिर उसके पंख 2 अलग तारों को टच कर लेते हैं तो उस स्थिति में पक्षियों को भी बिजली का झटका लग जाता है। आसान शब्दों में कहा जाए तो इंसान हो या फिर पक्षी, किसी को बिजली का करंट तब तक नहीं लगता है जब तक सप्लाई की चेन या सर्किट पूरा नहीं होता है।